हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम बात करेंगे हेल्थ से रिलेटेड एक नई जानकारी के बारे में। आशा है कि मेरी जानकारी से आपको कई लाभ मिल रहे होंगे। आज हम बात करेंगे श्वसन से रिलेटेड, रेस्पिरेटरी रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है, जिनको जुकाम खांसी हरदम रहते हैं, साइनस वाले को इन सब की दिक्कत रहती है, जिनको नेजल पॉलिप वगैरह की दिक्कत रहती है, उन सबको क्या करना चाहिए उसके बारे में चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सुबह उठते ही उनको योगा करना चाहिए और प्राणायाम। इसके अलावा अनुलोम विलोम तो उन्हें ज़रूर करना चाहिए, और सांस की जितनी भी योगा है सांस से रिलेटेड वो सभी करने चाहिए। इसके अलावा वॉक हो सके तो करना ही चाहिए। इसके अलावा उन्हें जो योगा वगैरह के अलावा रिलैक्सेशन ऑफ माइंड के लिए मेडिटेशन और योगा करना चाहिए, और भी जो पॉजिटिव बातें हैं उनको शामिल करना चाहिए। इसके अलावा खाने में उन्हें अदरक, इलायची और जो हल्दी है वो थोड़ी थोड़ी शामिल करनी चाहिए, क्योंकि यह एक्सपेक्टोरेंट बनाती है, अंदर का जो भी है टॉक्सिन वो बाहर निकालती, कफ प्रॉपर्टी होती है उसको बाहर निकालती है। इसके अलावा यह एंटी इन्फ्लामेटरी होती है और म्यूको एक्टिव होती है, जिसकी वजह से म्यूकस है वो सही जगह और सही दिशा में जाता है। इसके अलावा फाइबर युक्त खाना यानी फल, सब्जी और दालें पे जोर देना चाहिए, और पानी खूब पीना चाहिए। इसके अलावा दूध और हल्दी रात को रोज उसमें थोड़ी सी काली मिर्च का बुरादा डाल के और लेना चाहिए रोज रात को। इसके अलावा सांस से जिसको दिक्कत रहती है उसको रिफाइंड सॉल्ट, रिफाइंड ऑयल वो अवॉइड करना चाहिए या कम से कम लेना चाहिए। इसके अलावा रिफाइंड शुगर की जगह मिश्री और गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। गुड़ भी एक जो एंटी इन्फ्लामेटरी होता है और यह कफ को दूर करता है, इसीलिए कई बार डस्ट की जो हम काम करते हैं उसके बाद हमें थोड़ा सा गुड़ लेना चाहिए। उससे क्या होता है, कफ होता है वो लेटरिन के द्वारा हमारे बाहर निकल जाता है। इसके अलावा रिलैक्सेशन ऑफ माइंड के लिए रात को सोने से पहले उन्हें मेडिटेशन करके जरूर सोना चाहिए, और पॉजिटिव विचारों के साथ उठना चाहिए और पॉजिटिव विचारों के साथ सोना चाहिए। और अनुलोम विलोम विलोम वगैरह ये सब के साथ में उसको नमक के गर्म पानी से गरारे करने चाहिए, गुनगुने पानी से। इससे उनको टेम्परेरी रिलीफ मिलता है। इसके अलावा और हमेशा के लिए और ढंग से क्योर होने के लिए उन्हें होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेना चाहिए। इन सब चीज़ों को शामिल करके फाइबर से युक्त खाना खा के और खाने पीने और ये योगा वगैरह करके वो अपनी रेस्पिरेटरी रिलेटेड अपनी जितनी भी समस्या है उनमें निजात पा सकते हैं। आप आशा है आपको मेरी जानकारी आपको समझ में आई होगी। आगे भी साझा करें, कमेंट करें और लाइक करें, और अभी भी चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।